माननीय उच्चतम न्यायालय एवं शासन के निर्देशों के क्रम में सभी धर्म स्थलों से जो ध्वनि विस्तारक यंत्र हैं, इनकी ध्वनि को कम कराया जा रहा है एवं जिन धर्म स्थलों में अधिक मात्रा में लाउडस्पीकर लगे हैं, वहाँ से लाउडस्पीकर हटाने की कार्रवाई की जा रही है। सभी धर्म के धर्म गुरुओं से वार्ता की गई और उनको शासन के निर्देशों के बारे में अवगत कराया गया है। तो सभी धर्म गुरुओं ने इस बात का आश्वासन दिया है कि किसी प्रकार